leaving no one behind, exploring pathways to realize the health and rights of young persons with disabilities. United Nations Population Fund, UNFPA, kickstart its initiative towards fostering inclusivity and empowerment to promote meaningful, transformative, and sustainable inclusion of all persons with disabilities across all its programs. UNFPA sets an ambitious vision for leaving no one behind, LNOB, and reaching the furthest behind as part of our efforts to achieve universal access to sexual and reproductive health and rights. Persons with disabilities are one of the key groups under the LNOB broader agenda. UNFPA, with implementing partner Lok Samvad Sansthan, a media-based advocacy organization, Jaipur, organized state-level consultation to explore the key areas of concern and gaps within the existing programs. Rights-based structure and policies for youth with disability, under the theme Leaving No One Behind, exploring pathways to realize the health and rights of young persons with disabilities. This consultation served as a platform for diverse stakeholders, including civil society organizations, CSOs, government officials, subject experts, principals of government special schools and colleges of Rajasthan, and young people with disabilities to come together and deliberate on pressing issues. United Nations Population Fund पिछले 50 सालों से भारत के अंदर एज ए यूनाइटेड नेशन पॉपुलेशन फंड के नाम से सेक्सुअल एंड रिप्रोडक्टिव हेल्थ एजेंसी है. वी वर्क ऑन 3 ट्रांसफॉर्मेशनल गोल्स: जीरो अनमेट नीड फॉर फैमिली प्लानिंग, जीरो मैटरनल डेथ्स एंड जीरो जेंडर बेस्ड वायलेंस. और इंक्लूसिविटी हमारा बहुत बड़ा एक पिलर है जो वी लुक इट एट एज अ क्रॉस सेक्शनल यू नो स्ट्रैटेजी. जितने भी हमारे कार्य हैं उसके अंदर हम इंक्लूसिविटी डाइवर्सिटी को प्राथमिकता देते हैं. यंग पीपल हैं जो डिसेबिलिटी वाले सेगमेंट से हैं, यंग पीपल विद डिसेबिलिटी, ये कई तरह की इंटरसेक्शनैलिटीज और वल्नरेबिलिटी से निकल कर आते हैं. बहुत ज़्यादा रूरल पॉपुलेशन से, जहाँ जेंडर बेस्ड वायलेंस बहुत ज़्यादा हाई है, जहाँ पे एजुकेशन की बहुत ज़्यादा कमी है, जहाँ स्किल्स मिलना बहुत मुश्किल है, और जहाँ पे SRH सर्विसेज मिलना बिल्कुल डिफिकल्ट है उनको मतलब पहुंचने के लिए. तो इन सारी इंटरसेक्शनैलिटीज को आज हम रिव्यू करना चाहते हैं आप सबके साथ, और ऐसे पोटेंशियल सॉल्यूशंस निकालना चाहते हैं कि हम लोग कोलैबोरेटिव कैसे काम करें और इसको कैसे आगे लेके जाएं. एज पर सेंसस 2011, द नंबर ऑफ डिसेबल्ड पॉपुलेशन इन राजस्थान वॉज रिकॉर्डेड एट 15.6 लाख, एंड अप्रोक्सीमेटली मोर देन 25% ऑफ देम आर डॉलिसेंट्स एंड यूथ. Persons with disabilities make up 10% of the world's population. Despite these large numbers, they have been denied their sexual and reproductive health rights. SRHR, persons with disabilities have the same sexual and reproductive health, SRH, needs as other people. Persons with disabilities have same sexual and reproductive health needs as other people, SRH. Yet they often face barriers to information and services. So within that, we work on sexual reproductive health, which is of course a very sensitive area. And I realize that, you know, it's within the health sector that we talk a lot, or related stakeholders. But generally in any forum, we see that this is very less talked about. So UNFPA has a very sensitive and very challenging mandate. On the other hand, we are specifically looking at programs such as the life skills education, which Manish was mentioning, where we are implementing in schools. When it comes to life skills for a person, young person with disabilities, it's completely different. And then we realize that there are huge challenges. It's not easy that we go to a school and talk to those kids and this is how you manage. We need to work with special educators. We need have to work with their parents and caregivers. And the most challenging was young persons who had mental disabilities.
one of the areas that we're working is on Rashtriya Kishor Swasthya Karyakram, so adolescent friendly health services, where we are promoting adolescent health clinics. So what is happening in their clinics? How many of young persons with young disabilities come there? And even if they come, what are the services that are available? For young person, because our focus today is on young person with disability, his or her aspirations are same as that for any other young person. But we also know that they have a lot of challenges when it comes to simple things like even accessing education or going in for schools and then employment, and then they end up living in poor households. So within all this, what for UNFPA is, how do we address their sexual reproductive health needs? Now start looking at a young person with disability, his or her needs, both sexual reproductive health needs and beyond that. And again, as I said, violence is another area which we've heard about anecdotal evidences, how girls and women are forced into sterilization, how they have been sexually abused. These are hardly talked about issues. And because we work a lot on consent for women when they opt for sterilization or any family planning services. Are our consent forms, are our consent procedures also sensitive to picking up these issues, say, if a woman or a girl is brought to the health facility for an abortion or sterilization? To what extent are these are all very sensitive, intricate and very challenging. Tailoring existing resources, convergent models for counseling services and innovative solutions leveraging technology. Towards persons with disability, it should not be a sympathy approach. It has to be an empowerment approach where we help them take their decisions and not do decision on their own. Seek information, what do they want, rather than imposing, and how do they want to learn. It's not that I have Braille, so I can only offer you something in Braille. It's not needed. Now, I think we will hire a lot of technology based. How do we bring in those things which we have for young persons with disabilities? People know, like, if I have to go for service, these are 10 providers which we can access to. I don't think even in private sectors, it's very difficult to... I come from medical fraternity. I don't think any of my colleague who is practicing will be able to handle a person with disability. We were part of the advocacy, and that's where we would like. So as Dr. Deepesh ji and baki logon ne kaha, ye ek consultation nahi hai, but yahan se ye ek shuruaat hai, isko hum kaise aage badhate hai, how we do policy advocacy. Tailored approach, we are trying to come out with solutions for different disabilities, jahan pe hum SRH information or services ka access different persons with disability ke liye improve kar sake. We are trying to bring in innovative solutions. So Odisha mein we have set up a lab, assistive technology lab, jahan pe hum alag alag jo assistive technologies hai jo use kiye ja sakte hai aur government usko scale up karega. But I think we have SRH just doesn't directly talks about SRH, but uske implications mental health pe bhi hai, baki overall well-being pe bhi hai. So it's not only about access to contraception, but pehle hi ek person agar disabled hai, if he or she lands up in an unwanted pregnancy, how difficult it will be. So that's what we need to think through. Mental health concerns of adolescents with disability is being overlooked due to insensitive education system. Your third person is going through, especially youth, some form of stress, anxiety or depression. And uske liye clinical to kafi clinical means usme medicine bhi lena, to psychopharmacological treatment is also required. To aise bachchon ka to aise hi stress, anxiety, depression hai, lekin people who have these disabilities unka kitna aur zyada badh jata hai this mental health issue, which is in addition to the basic disability which they are having, all because of the insensitivity and some sort of, the way they are treated in school. Normal pre-service training of teachers, jo hum special education ke baat kar rahe, BA in special education, BA teachers ka. Lekin still I feel, because hum policy ke baat kar rahe hai, at this level, ki the course curriculum is still not stringent enough.
call for collaboration, the need for professionals with a strong commitment to disability issues to come together and form collaborative groups. आज का जो विषय है वो बहुत ही important है, leaving no one behind. जब हम कहते हैं leaving no one behind, इसका मतलब है कि हमारे प्रयास इस तरह के होने चाहिए कि हम सबको साथ में लेकर चल सके. सबको साथ में लेकर चलने की बात क्यों आई, वो इसलिए आई कि कुछ हमारे परिवारों में, हमारे समाज में, हमारे साथी कुछ ऐसे हैं जो किसी कारण से, चाहे वो प्राकृतिक कारण है या दूसरे कारण भी हैं, जिसकी वजह से कहीं पीछे छूट जाने की स्थिति में होते हैं, तो हम उन्हें कैसे अपने साथ ले चल सके. और मैं निश्चित ही राजस्थान सरकार को, राजस्थान के लोगों को कॉम्प्लीमेंट दूंगा कि उन्होंने इस गंभीर विषय पर इतना महत्वपूर्ण कदम उठाया कि प्रदेश में दो दिव्यांग विश्वविद्यालय बनाए हैं, बाबा आमटे दिव्यांग विश्वविद्यालय जयपुर और दूसरा महात्मा गांधी दिव्यांग विश्वविद्यालय जोधपुर. एक तो करीब 1000 संस्थाएं हैं पूरे देश में जो दिव्यांग शिक्षा के क्षेत्र में फॉर्मली एंगेज हैं. उसमें से लगभग 200 संस्थाएं ऐसी हैं जो राजस्थान में, और उसमें डिप्लोमा सर्टिफिकेट्स के अलावा ये बीएड स्पेशल, एमएड स्पेशल के प्रोग्राम्स भी देते हैं. ये संस्थाएं अभी तक भिन्न भिन्न विश्वविद्यालयों से एफिलेटेड हैं, लेकिन अब ये सभी इंस्टीट्यूशंस, कॉलेजेस बाबा आमटे दिव्यांग विश्वविद्यालय के साथ एफिलेट हो जाएंगे. इसको स्पेशल प्रकार की आवश्यकता है, इसलिए इसे प्रोफेशनल्स जो इस फील्ड में काम कर रहे हैं, हम उनकी हेल्प लेकर उनका एक पूल बना रहे हैं, ग्रुप एक तरह से उनका पूरा ग्रुप तैयार कर रहे हैं. UNFPA इज डूइंग ग्रेट जॉब, एंड जैसा कहा मनीष जी ने, जैसे हमारी यूनिवर्सिटी पूरी तरह फंक्शनल हो जाएगी, हम UNFPA को एज ए रिसोर्स इंस्टीट्यूशन और जो यूनिवर्सिटी के इतने इंस्टीट्यूशंस होंगे, इतने प्रोफेशनल्स होंगे, उनके साथ एक इंटरफेस करेंगे. और ये बहुत बड़ा इनिशिएटिव है स्टेट गवर्नमेंट का कि फॉर्मल प्रोसेस ऑफ फॉर्मल एजुकेशन टू दिस पर्टिकुलर सेक्शन विद मेन स्ट्रीम, हाउ टू ब्रिंग देम इन द मेन स्ट्रीम. तो यूनिवर्सिटी में मेन स्ट्रीम स्टूडेंट्स भी होंगे. एंड देन वी आर लुकिंग एट पार्टनरशिप्स. So partnerships beyond our traditional partners, like we have partnered with the ministry, we partner with the state government, we partner with NGOs, but we are also looking at partnerships with new stakeholders such as all of you. Commitment for promoting inclusivity within existing programs, government policies, programs and commitment. Rajasthan, यदि देश में देखा जाए तो अग्रणी राज्य था जिसमें पृथक से एक डायरेक्टरेट डिसेबल्ड वेलफेयर के लिए बनाया. प्रोग्राम्स के जहाँ तक बात है, प्रोग्राम्स एजुकेशन फील्ड के भी हमारे यहाँ प्रोग्राम्स हैं, उनके सेल्फ एम्प्लॉयमेंट को प्रमोट करने के भी प्रोग्राम्स हैं, उनके एड्स एम्प्लॉयसेस के भी प्रोग्राम्स हैं, बिल्डिंग्स को बैरियर फ्री या बाधा रहित करने के भी प्रोग्राम्स हैं. परंतु जितना राज्य सरकार कर रही है उससे ज़्यादा अभी और सोचने की बात है. यदि एक्ट को हम पूरी तरह से, एक्ट का वो देखें कि एक्ट में क्या क्या इनके राइट्स हैं और क्या क्या उनकी हकदारी है, क्या क्या अधिकार हैं, यदि उन दोनों को करें तो हम आप नहीं पूछ पाए, अभी करना बाकी है. क्या पहले से आर्टिकल के बच्चे एनरोल हैं हमारे यहाँ फॉर्मल सिस्टम में, फॉर्मल एजुकेशन सिस्टम में, क्या उन सब बच्चों को स्कॉलरशिप मिल रही है, जबकि मिलनी चाहिए, प्रावधान है, तो वो गैप है. क्योंकि एक तो डाटा का गैप है और एक उनको लिंक करने का, इंटरलिंक करने का भी गैप है कि उनको कैसे जोड़ें. ज़्यादा विजनरी होते हो आप लोग ज़्यादा सोचेंगे तो कुछ कुछ इसमें फाइंडिंग्स आएंगी. आप ज़रूर हमारे से साझा करें, और साझा करेंगे तो कभी आगे जो भी प्रोग्राम्स या स्कीम्स बनेंगी तो उन चीज़ों को या आपकी फाइंडिंग्स को, रिपोर्ट्स को हम काम में लेंगे, और हम भी हमारे वहाँ बड़े अधिकारियों के यहाँ सबमिट करेंगे कि भाई इस प्रकार के सुझाव
कंसल्टेशन प्रोग्राम में आए थे वो जरूर हम रखेंगे. एक्सपेंडिंग द रीच ऑफ स्कूल हेल्थ एंड वेलनेस प्रोग्राम टू स्पेशल स्कूल्स, ट्राइबल स्कूल्स एंड KGBVs, सो दैट लीविंग नो वन बिहाइंड. कराया कि हम गवर्नमेंट के साथ बहुत ही क्लोजली काम करते हैं, कई सारे डिपार्टमेंट्स के साथ, लाइक एजुकेशन, हेल्थ, डिपार्टमेंट ऑफ यूथ एंड वेलफेयर और डिपार्टमेंट ऑफ वुमेन एंड एम्पावरमेंट. ऐसे बहुत से अन्य डिपार्टमेंट है जिनके साथ हम कार्य करते हैं जहाँ पे यंग पीपल का डायरेक्टली जुड़ाव है और खासतौर से डिसेबिलिटी की सेगमेंट्स को हम एड्रेस कर सकते हैं. मेरे को बताते हुए बहुत ही खुशी हो रही है कि विद एन एडवोकेसी, एन एक्टिव एडवोकेसी, जो स्कूल हेल्थ वेलनेस प्रोग्राम है आयुष्मान भारत के तहत, वो गवर्नमेंट के सारे स्कूल्स के अंदर इंप्लीमेंट होना है राजस्थान के अंदर, और फेज वाइज मैनर के अंदर इंप्लीमेंट होना है. सो एक एग्जाम्पल मैं आपको देना चाहूंगा कि इस स्कूल्स के अंदर अभी तक स्पेशल स्कूल्स को नहीं ऐड किया गया था. जितने भी मैं आपको स्कूल्स बता रहा हूँ ये ना ही डायरेक्टली, प्लस जो गवर्नमेंट एडेड स्कूल्स भी हैं, कस्तूरबा गांधी विद्यालय हो गया या आपका ट्राइबल्स स्कूल्स हो गए, ये भी स्कूल्स जो है अभी तक इस प्रोग्राम में सम्मिलित नहीं हो पाए थे. विद अ ग्रेट एफर्ट, एडवोकेसी, आप लोगों के सबके सहयोग के साथ हम लोग गवर्नमेंट के सहयोग से इस बार इसको इंक्लूड कर पाए हैं, और आने वाले 2 साल के अंदर गवर्नमेंट ने इन स्कूल्स को अपने PIP में, अपने बजट्स के अंदर इसको इंक्लूड किया है. सो आने वाले 2 साल में आप देखेंगे कि ये स्कूल्स को एड्स मिलने शुरू हो जाएंगे, एंड दे विल आल्सो स्टार्ट स्कूल हेल्थ वेलनेस प्रोग्राम. लाइफ स्किल्स को मेन स्ट्रीम करना एक मेन उद्देश्य रहेगा, और हम कैसे SRH सर्विसेज को एक्सेसिबल बना पाएंगे फॉर दिस कोहर्ट ऑफ यंग पीपल. टेक्नोलॉजी ड्रिवन इनोवेटिव सॉल्यूशंस टू प्रमोट इंक्लूसिविटी एंड लीविंग नो वन बिहाइंड. Revolutionizing disability empowerment through assistive technology. आज जो इस कार्यशाला कंसल्टेशन में मुख्य उद्देश्य है कि जो पर्सन विद डिसेबिलिटीज है उनके लिए क्या क्या इनोवेटिव सॉल्यूशंस हम लोग डिसाइड कर सकते हैं. एक शेयरिंग करेंगे जहाँ पे डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस, सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशंस जो है वो किस तरीके से इनोवेटिव प्रैक्टिसेस, कोई भी छोटा सा इनोवेशन अगर हमारे से शेयर कर सके तो ये हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगी. सो व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट आवर लाइफ वी आर टॉकिंग अबाउट टेक्नोलॉजी इनोवेशन, बट व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट लाइव्स ऑफ पीपल विद डिसेबिलिटी, आई नो देयर आर सो मेनी नंबर्स, 70 मिलियन पीपल विद डिसेबिलिटीज, 2.3 करोड़, निलेश एक्चुअली स्पोक अ लॉट मोर डिटेल अबाउट इट, देन वी आर लिविंग इन 14th सेंचुरी, राइट? 14th सदी में रहना चाहते हैं हम लोग, क्योंकि दैट्स व्हाई आई एम सेइंग वर्ल्ड इज चेंजिंग, व्हाई RNP, दुनिया बदल रही है, हम क्यों नहीं बदल रहे. बट आई एम गिविंग यू इकोनॉमिक व्यू ऑफ दिस पीपल एंड व्हाई यू शुड नॉट टेक द व्यू ऑफ चैरिटी एंड पिटी, बिकॉज पीपल विद डिसेबिलिटी आर नॉट जस्ट इक्वल कॉन्ट्रीब्यूटर बट ऑल्सो पीपल हु हैव स्पेंडिंग पावर. इट जस्ट दैट disability is not a problem, the accessibility is a problem, inequality is a problem, and provision of technology so that they are able to, you know, move around, study, as you and I, which talks about if you invest in assistive technology, 1 rupee you will get 9 rupee. Let me also tell you, assistive technology has phenomenal interventions and impact, and I'm going to read only a few sentences. 76% of children who receive assistive technology remain in regular classrooms. So Nilesh, to your point, where we are talking about not just people with disability, but women who are not able to access the school, if you are able to provide them assistive technology, there's a huge improvement. 83% can earn more. Everybody has the ability to change disability. In next 5 to 10 years, when all these technologies will become real, and they will have as much as impact in our life, but in probably a much greater impact, and we'll build a nation, we'll build a world which is more inclusive, and look at people with disabilities are not dependent, but all a section of society which is contributing it to the nation building. So thank you very much. Technology innovation in inclusive education for visually impaired children, leveraging technology to bridge educational gaps, demonstrated a forward-looking approach to inclusivity in learning environments. Inclusive education पे काम करते हैं अलवर में, तो अभी हमारे पास बहुत सारे स्टूडेंट्स वहाँ पे हैं, और ब्रेल बुक्स अवेलेबल होती है, कई बार नहीं भी होती है, तो 5th क्लास तक के बच्चों को हम ये प्रोवाइड करते हैं, उसके बाद उन्हें ट्रेनिंग देते हैं. तो इसमें जो इसका जो सबसे ज़्यादा यूजफुल फीचर
तो डेजी प्लेयर में पीडीएफ बुक्स वगैरह जो होती हैं या ईपब फॉर्मेट में बुक्स होती हैं तो उन्हें ये स्पीच में कन्वर्ट कर देता है। हम जो कार्यक्रम कर रहे हैं इसमें काफी ब्यूरोक्रेसी एजुकेशन डिपार्टमेंट के साथ रहती है, तो डेजी प्लेयर का बजट की प्रोविजन हमने कोशिश की थी तो वो कराया था गवर्नमेंट ने, तो डेजी प्लेयर की ट्रेनिंग्स भी गवर्नमेंट की तरफ से होती है, हम भी करते हैं लेकिन गवर्नमेंट इज ऑल्सो टेकिंग इट अप। सिमिलरली अभी रिसेंटली जो रिफ्रेशेबल ब्रेल डिस्प्ले जिसे RBD बोलते हैं, ये भी एक्सपेंसिव ही है बट ये स्केलेबल करने की हमने कोशिश की है और गवर्नमेंट ने भी अभी 500 RBD का बजटरी प्रोविजन किया है राजस्थान में एजुकेशन डिपार्टमेंट ने, तो RBD ने किस तरह से स्केल अप करना है, क्या स्पेसिफिकेशन की RBD होनी चाहिए उसमें हमने टेक्निकल सपोर्ट दिया था, तो अगले फाइनेंशियल ईयर में ये लागू हो जाएगा। तो बहुत सारी किताबें हमारे NCERT की भी आई थिंक क्लास 8 तक की किताबें एक्सेसिबल मोड में है जो हम फोन में डाल सकते हैं, PDF फाइल्स है विच कैन बी रेड विद द हेल्प ऑफ टेक्स्ट टू स्पीच। साइट सेवर्स इंडिया हम लोग 1960s से इंडिया में काम कर रहे हैं और हमारा सबसे बड़ा प्रोग्राम आई हेल्थ से रिलेटेड है, कैसे प्रिवेंटेबल ब्लाइंडनेस रोके जाने वाले अंधता को हम टेंडेंस को कम कर सकते हैं, उसमें कैटराक्ट डायबिटिक रेटिनोपैथी इन पे बहुत फोकस कर रहा है और रिफ्रैक्टिव एरर पे एजुकेशन अब हमारा धीरे धीरे एक फ्लैगशिप प्रोग्राम बनता जा रहा है जिसमें विजुअली इम्पैक्ट बच्चों के एजुकेशन से रिलेटेड हम सारी गतिविधियां कर रहे हैं और सोशल इंक्लूजन भी हमारा तीसरा एक बहुत महत्वपूर्ण प्रोग्राम है जिसमें पर्सन विद डिसेबिलिटीज के राइट्स एंड एंटाइटलमेंट्स और उनकी लाइवलीहुड के ऊपर फोकस करते हैं। Role of mobile and technology in enhancing accessibility for person with disability. मैं सजेशन है कि साइटेड लोग भी इससे जुड़े, इसमें यह कि मैं एक कॉल लगाऊंगा ऐप के थ्रू एज ए विजुअली इम्पेयर्ड पर्सन तो ऑल ओवर वर्ल्ड 70 लाख वॉलेंटियर है किसी के पास जाएगा और वो मुझे फोन पे जितनी भी साइटेड गाइडेंस पॉसिबल है वो मुझे दे पाएगा। भी माई AI फीचर आया है लेटेस्ट जिसमें वो इतना आसपास का डिस्क्रिप्शन सटीक देता है, मतलब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड ChatGPT से लिंक है कि आप सरप्राइज हो जाएंगे जब उसका डिस्क्रिप्शन आप स्क्रीन पर सुनेंगे। CSOs representatives sharing solutions and innovations. Being a girl होने के लिए डिस्क्रिमिनेशन के सामना करना पड़ता है और अगर VI है तो फिर तो वो कड़वा करेला और नीम चढ़े वाली स्थिति हो जाती है। उसको आप डिजिट और अदर मेल विजुअली इम्पेयर्ड को भी आप डिजिटली लिटरेट कर दीजिए और एक बार एक मोबाइल फोन और प्रॉपर ट्रेनिंग जिसका कि पूरा कॉस्ट एक बेनिफिशियरी को देने में 20-25 हजार से ज्यादा नहीं आता। अभी हमने 25 कॉलेज गोइंग गर्ल्स को ट्रेनिंग और मोबाइल फोन लेते हैं तो वो उसी से अपने फाइनेंसेस मैनेज कर सकती है, अपना ओला उबर खुद बुक कर सकते हैं, पेरेंट्स या वेल्यूशियर्स के साथ शेयर कर सकते हैं, कॉन्टैक्ट्स मैनेज कर सकते हैं, सोशल मीडिया मैनेज कर सकते हैं। जो ऐप दीपेश जी के लिए आई सबके लिए आई वो उनके लिए भी है, वो उसका फायदा उठा सकते हैं और केवल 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 in my personal opinion digital literacy holds the key to education. Media involvement in creating awareness, advocacy and implementing group level interventions for disabled individuals. ये जो awareness की बात है, जो information asymmetry की बात है, इसके लिए जरूरी है कि कोई anchor है। आज जैसे UNFPA was an anchor to bring all of us together, Lok Samvad was an anchor. So you need anchors in the media industry also, even in the mainstream media, who will cling on to such causes. Just this line, you know, leaving no one behind. What if an RJ on an FM speaks this? और वो बहुत interestingly लोगों को बताए, तो वो बहुत जल्दी connect करता है। The challenges faced by disabled individuals in securing employment and innovative solutions to address them. क्योंकि मैं adolescent और adult लोगों के बच्चों के साथ काम कर रही हूँ, उन्हें उनकी इच्छाएं हैं, हसरतें हैं, जिनकी भी हमने बात करी, मैं खुल के कहना चाहूँगी कि they are not asexual, वो कोई eternal children नहीं है, बच्चे नहीं है, उनकी जो जरूरतें होती हैं वो खुल के बोल पाते हैं, हमें उन्हें समझाना पड़ता है कि ये नहीं कहना है, क्या पब्लिक है क्या प्राइवेट है, ये बातें उनको बतानी पड़ती है। बहुत लंबी ट्रेनिंग के बाद
इन ये कहीं सोशली एक्सेप्टेबल बिहेवियर के नज़दीक पहुंचते हैं, तो जो साथ के साथ इनकी स्किल ट्रेनिंग चल रही है वो उसकी ये कुछ काम करने के काबिल हो जाते हैं। हमारा मकसद उनको मेन स्ट्रीम के साथ रखना ही है। हम कभी भी ऐसा नहीं करते कि ये सिर्फ ऑटिस्टिक लोगों का काम है इसलिए आप आकर देखिए, ये सिर्फ मेंटली रिटायर्ड लोगों का काम है इसलिए आप देखिए। वो एग्जीबिशन भी मेन स्ट्रीम एग्जीबिशन थी जिसमें कि हमारे 3 पैनल्स थे, और मुझे बहुत ही खुशी है ये बताते हुए कि हमारी सेल सबसे ज़्यादा थी, नॉट जस्ट बिकॉज इट वॉज मेड बाई स्पेशल पीपल, बिकॉज इट वॉज वर्थ इट। जो है हमने एक कम्युनिटी किचन शुरू करी है जिसमें कि हमारे दिव्यांग छात्र ही खाना पकाते हैं, और टिफिन भी बांटने का काम एक हमारा छात्र ही कर रहा है क्योंकि वो स्कूटर चला सकता है, ही इज़ अ डिलीवरी पर्सन। तो ये टिफिन ये हम एल्डरली लोगों के लिए हमने किचन शुरू करी है जो कि घर में रसोई नहीं मैनेज कर पाते हैं, खाना पकाना या सर्वेंट्स को मैनेज करना, सामान खरीदना, ये सब उनके लिए संभव नहीं हो पाता है। क्योंकि स्पोर्ट्स के बारे में आप लोगों ने बात नहीं की है, डिसेबल्ड पर्सन्स को स्पोर्ट्स में आगे लाने के लिए भी बहुत ज़रूरत है, और बच्चे खेलते हैं आगे बढ़ते हैं उनको नौकरियाँ उसमें मिल पाती है, तो स्पोर्ट्स ट्रेनिंग की भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। स्पोर्ट्स सिर्फ एक जॉब अपॉर्चुनिटी देता है, एक काम देता है, इसके अलावा जो कई बिहेवियरल इश्यूज हैं बच्चों के वो स्पोर्ट्स के चलते हम उनको दूर करते हैं। कोई स्टूडेंट को 1500 रुपए महीने की उसको आमदनी हो रही है तो उनको ये लग रहा है कि ये बहुत अच्छा काम हो रहा है, जिससे उससे नेगेटिव इम्पैक्ट आ रहा है पेरेंट्स पे भी, कम्युनिटी में भी, कि अगर इसको हम इसकी डेवलपमेंट देंगे भी तो उससे मिलने वाला क्या है, इसका कोई इम्पैक्ट तो आना नहीं है सोसाइटी में या फैमिली में। उसको हमने शिफ्ट किया है, हम अभी अजमेर में 2018 से ट्रेनिंग्स कर रहे हैं हाउसकीपिंग की, गार्डनिंग की और फ्रंट ऑफिस असिस्टेंट। ये 6 महीने की दोनों ट्रेनिंग होती है, एक ट्रेनिंग जो फ्रंट ऑफिस असिस्टेंट की है 3 महीने की ट्रेनिंग होती है। NSDC का करिकुलम हमने अडॉप्ट किया है अकॉर्डिंग टू PWP। ये जो आप पैराडाइम शिफ्ट वाली बात करेंगे तो जो 1500 रुपए हमारे यहाँ पे भी, हम लोग भी ये ट्रेनिंग करते रहे बरसों बरस, जिन बच्चों को हम 1500 रुपए देते थे आज वो 8000 से लेकर 15000 रुपए तक की सैलरी पा रहे। अभी रिसेंटली हमने 16th को अभी जॉब फेयर किया है, 400 प्लस हमारे जो है वहाँ रजिस्ट्रेशन थे PWD के, 120 जो है उनको एट द स्पॉट ज्वाइनिंग मिली है, 240 स्टूडेंट ऐसे हैं जिनका री इंटरव्यू वो कंपनी में वापस जाके होना है, और इसका मीडिया में भी अजमेर में हमारे बहुत अच्छा कवरेज हुआ क्योंकि ये राजस्थान लेवल पे ऐसा फर्स्ट PWD फेयर था इस बार ग्रैंड लेवल पे हुआ। द नीड फॉर कंपेनियनशिप एंड पार्टनरशिप्स फॉर डिसेबल्ड इंडिविजुअल्स। हमारा फाउंडेशन पिछले 2 साल की अवधि से दिव्यांग युवक युवतियों को उनके विवाह के लिए एक निःशुल्क मंच प्रदान कर रहा है जिस पर वो आकर के अपना जीवन साथी अपने मन मुताबिक चुन सकते हैं। So, understanding the different intersections of disability, what are their needs? उनका क्या needs है वो हमको समझना पड़ेगा। For example, I'm coming to health. Sanitation, health are inseparable. Both we cannot see sanitation अलग नहीं देख सकते। आज के दिन में कितने सामुदायिक शौचालय में, पब्लिक टॉयलेट्स में डिसेबल इंक्लूसिव टॉयलेट्स कितने पास हैं? No one actually thinks कि मैं एक मिस्त्री हूँ, मैं कॉन्ट्रैक्टर हूँ, मैं बना लिया बस मेरा काम खत्म हो गया। But if you go to Transport Nagar and Namagar and see, there is a toilet which is an inclusive toilet designed and constructed by the PWD with the help of Nagar Nigam. For example, कि if you are talking about an inclusive framework, health, whatever, sanitation, menstrual health hygiene management, livelihood, poverty alleviation, these are all the intersections I think we need to think of, and also we need to think of an inclusive framework which is designed by the community, facilitated by the CSOs, heard by the service. मैं कुछ कह रहा हूँ, जैसे कि अभी एक्सेसिबिलिटी की बात चल रही है, काफी एक्सेसिबिलिटी यहाँ हुई है, लेकिन जैसे आज हमने सीखा है आगे आने वाले टाइम में हम चाहते हैं कि डेफ के रिगार्डिंग इस लैंग्वेज में थोड़ा सा और बढ़े, साइन लैंग्वेज रिगार्डिंग। थैंक यू हमें आज इनवाइट करने के लिए, थैंक यू सो मच।